अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एफएस ज्वेलरी डिज़ाइन। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में रानी हार सेट्स। बहुत ही खूबसूरत और डिफरेंट स्टाइल के ये लॉन्ग हार सेट्स हैं जो आपको यकीनन पसंद आएंगे। तो व्यूअर्स, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, और अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस आप तक रेगुलर पहुंच सके। और व्यूअर्स, इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखें, इसमें आपके लिए बहुत से खूबसूरत डिज़ाइंस हैं, लाइट वेट के साथ, नॉर्मल वेट के साथ लॉन्ग सेट्स हैं। ये रियल स्टोन की फिटिंग के साथ भी हैं, इसमें कुछ डिज़ाइंस मैट फिनिश के साथ हैं, मशीनी कटिंग के साथ हैं, चेन स्टाइल्स में, डबल स्टेप में, सिंगल स्टेप में ये सेट्स हैं आपके लिए। तो व्यूअर्स, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। ये देखें व्यूअर्स, मैट फिनिश के साथ बहुत ही खूबसूरत सेट्स हैवी वेट में। इसके अलावा राउंड शेप में ये देखें व्यूअर्स, डिज़ाइन खूबसूरत चेन स्टाइल में और मीनाकारी के साथ डिफरेंट शेप में बहुत ही खूबसूरत सेट्स। इसके अलावा मशीनी कटिंग में इयररिंग्स भी आप देख सकते हैं, इसके बहुत ही खूबसूरत मैचिंग के साथ डिफरेंट स्टाइल के इसके इयररिंग्स हैं। ये देखें व्यूअर्स, स्टार शेप में भी हैं डिज़ाइंस और मैट फिनिश के साथ वी शेप में। और ये देखें व्यूअर्स, खूबसूरत हार सेट हैवी वेट के साथ। तो व्यूअर्स, कमेंट्स में ज़रूर बताएगा आपको वीडियो कैसी लगी। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। वीडियो देखने का शुक्रिया। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।